all that. Okay, so I'm going to start with the intro part. So your intro, you know, introduction should be very much effective and impressive. All right, and it basically includes five things. Number one is greetings. Okay. Number second is your name and the name of your topic. Number three is, you know, definition, meaning, or any generic view about the topic. All right. Number four is the, you know, your opinion. What do you think about the topic? You know, what is your opinion about the topic? All right. And number five is open the house for discussion. So these are the five important major, I would say, the features of a good intro. Okay. And you have to bring, you know, more and more clarity while you're speaking your introduction. So now I'm going to start introduction just for like you guys. So good evening, everyone. My name is Shikha. And today the topic of discussion is corruption in bureaucracy slows down the growth of country. You can say, or the corruption in bureaucracy slows down country's growth. All right. And now we understand that what is the meaning of corruption basically. Corruption is basically when we, you know, usually, you know, that follow or the overline to particular authority, particular, you know, power. And we used to manipulate the society, we used to manipulate the nation towards doing mishappenings or misdoing something. You know, corruption is something that, you know, hierarchy is not following properly. There is a, you know, mixed bag of lies and truth. There's a mix, you know, a mixed bag of something which is not happening. There's a resilience in, you know, policy implementation and all that. Okay. And number four, that is your opinion. I believe that corruption is the, you know, that biggest hindrances in a country's growth. You know, once corruption has been entered in any kind of nation or any country or anywhere, it will lead the, slows down the country's growth, our nation's growth. All right. Now, I invite you all to participate in the discussion, or I would like to open the house for discussion. Okay. This is how you have to give your intro. Ab mujhe batao, topic clear hai sabko? Aaj ka topic hai, corruption in bureaucracy slows down country. Okay. Ye aapka topic hai. Aur corruption kya hota hai? Hume bahut acche se pata hai. Hum bahut time se ye cheeze dekhte aa rahe. Corruption is something, ek cheez hoti hai ki jab यू नो सोशल वेलफेयर जो हमारे नेशन का एक मोटिव होता है कि प्रॉपरली सारी चीजें प्रोवाइड की जाए सब कुछ, जब ब्यूरोक्रेट्स उसमें एंटर करते हैं, ब्यूरोक्रेसी जो है हमारा एक बीच का सेंट्रल इमीडिएट बॉडी होती है बेसिकली, राइट वो जो बॉडी है उसके थ्रू ही हमारी कम्युनिकेशन इधर से उधर होती है. अगर वही ब्यूरोक्रेसी करप्शन करती है किसी भी एक पॉलिटिकल अथॉरिटी के साथ मिल जाती है, या किसी भी एक मीडिया के साथ, या किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन पिलर के साथ मिल जाती है, और गवर्नमेंट के अगेंस्ट हो जाती है, नेशन के अगेंस्ट हो जाती है ना, तो दैट इज बेसिकली करप्शन. ऑलराइट गाइस, ओके, तो दैट इज योर टॉपिक बेसिकली. मैं आप चैट बॉक्स में भी टॉपिक डाल देती हूँ. अब मुझे ये बताइए कि इंट्रोडक्शन कौन देगा इस टॉपिक का? मैम आई विल गिव द इंट्रोडक्शन. हु इज पवित्र सांत्रा मैम, आई एम द न्यू of the in this Pavitra platform. San. Okay, Pavitra, you are going to give the introduction, right? Yes, ma'am. All right. And who is going to conclude the topic? Ma'am, I will conclude the topic. What's your name? You have like Samsung, like I think you have put your. Oh, sorry, ma'am, for the inconvenience. Ma'am, my name is Tanishq Singh. Tanishq Singh. Okay. Yes, ma'am. All right. All right. Tanishq is going to the conclude the topic, right? Okay. So, guys, we are 11 participants here. Okay. Excluding me, we are 10. And we have a good number of participants. It's a good topic. It's really very relevant topic. So, please participate well and give worthy points. All right. Now, please take your 3 minutes to prepare for that. And Pavitra, then you may start with your intro and open the house for discussion. All right? Yes, ma'am. Ma'am, you are giving 2 minutes or now I can start? Like, you can take 1 minute. After 1 minute, you may start. Okay? Yes, ma'am. Basically, you utilize your time properly. Okay? Yes, ma'am. Okay. Ma'am, topic likh dena chat box.
मैम कैन आई स्टार्ट? यस प्लीज यू मे स्टार्ट। हेलो एवरीवन, माय नेम इज पवित्र सांत्रा एंड टुडेस आवर टॉपिक इज करप्शन ऑफ ब्यूरोक्रेसी कैन स्लो द नेशन्स ग्रोथ एंड यस इट इज द बिग प्रॉब्लम टुडेस इंडिया दैट करप्शन इन द हायर हायरार्की इन इंडिया इट्स कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग एंड यस करप्शन ऑफ द व्हेन करप्शन कम्स टू द ब्यूरोक्रेसी एंड इट्स एक्चुअली स्लो डाउन द नेशन्स ग्रोथ एक्चुअली दे आर एंड एट द ब्यूरोक्रेसी दे हैव द एनफ पावर टू क्रिएट समथिंग फॉर द कुछ क्रिएट समथिंग गुड फॉर द नेशन एंड व्हेन दे आर करप्टेड दे इट्स डेफिनेटली स्लो डाउन द वन नेशन्स ग्रोथ सो वे टुडे आई ओपन द हाउस फॉर द डिस्कशन फर्दर डिस्कशन Hello, I would like to put the point. Bureaucracy is acting as a bridge between government policies and application of those policies in general public. So the corruption in the bureaucracy is a major drawback for the country, not only for the public, but also for the government policies in several ways. Firstly, if bureaucracy is not working properly, the taxpayer money which is being used to formulate the policy by the government are not using effectively. So there would be the money loss. Secondly, if bureaucracy is corrupted, then the general public under which government have to act, whom they have casted the vote, will be affected in several ways, like in healthcare, like in education, like in day-to-day lifestyle. I totally agree with what this Tanish guy said. Bureaucrats are responsible for implementing all the policies of like central government. Like we can take the example of abhi recently ek example hai Pradhan Mantri Gramin Sadak Yojana. Usme matlab jo government to policy implement kar deti hai lekin jo usko kasbe mein aur village tak pahunchane ke liye ek IS officer DM aur SDM se leke tehsildar sabka role hota hai. तो मतलब एक छोटे से छोटे गांव में अगर कुछ भी इम्प्लीमेंट करना है तो एक ब्यूरोक्रेट ही होता है जो गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है और वही इम्प्लीमेंट अगर वही करप्ट मतलब वो करप्शन में इन्वॉल्व होगा तो जो लोकल लीडर्स है और जो लोकल कैंडिडेट्स होते हैं और जो लोग होते हैं उस एरिया के वो काफ़ी इफेक्ट होते हैं. तो हम एक ओके फॉर दिस आपकी बात सही है लेकिन इसको करप्शन को रोकने के लिए क्या क्या किया जा सकता है? करप्शन को रोकने के लिए मतलब एक कमेटी होती है जैसे एक कमेटी बनी भी है जो जो एक्चुअली टुडे वी आर डिस्कसिंग अबाउट द करप्शन ऑफ द ब्यूरोक्रेसी कैन स्लो डाउन द नेशन. एक्चुअली वी आर फर्स्ट इवैल्यूएट द व्हेयर द करप्शन इज और द करप्शन एज इज नॉट. एक्चुअली करप्शन व्हेयर करप्शन इज इन इंडिया एवरी एवरी सिचुएशन इन एवरी व्हेयर करप्शन इज देयर एंड इन द ग्रासरूट लेवल टू हायर हायरार्की देयर ऑलरेडी हैव अ करप्शन and already have a corruption like in our judiciary system there have also a corruption so we have to first everyone to come out from the mindset of the corruption to be from the corruption actually when people take the power and then after that after taking power he will be going to take the bribe he utilized the power wrongly so corruption is from that point so we have to I would like to add the young generation we have to this case I would like to add some more few points like the first thing is the Pooja Khetkar selection so in the current scenario so there is a totally wrong thing in Pooja Khetkar selection so for this kind of selection there are some kind of trust issues to the bureaucracies I mean this kind of trust is trust issues are totally diminishing and reduced
And the third number example I would like to go for in case of West Bengal, there is some issues like cut money and syndicate in bureaucracy. So actually there is less transparency of policy implementation from the center to state government, even in from the village government and to the city government also. And there is some case recently seen the example of Pooja Kherkar. We have seen illegal entries into the bureaucracy just on the just because of some illegal use of reservation. So these things should be stopped, and God knows how many bureaucrats could have entered into such a prestigious job profile. So so we need to have a check on all the corruption which are related to illegal entries. I totally agree with what the Shubham is saying. Example था उसमें मतलब ऐसा हुआ था कि उसने फेक डिसेबिलिटी के जो सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करे थे और उसने एक सीट जो था जो डिजर्विंग कैंडिडेट था जो कि मतलब नेशंस के ग्रोथ में हेल्प कर सकता था उसके अलावा जो सच्ची ईमानदारी से मतलब काम करना चाहता था उसका उसे उसके कारण उसने उसका एक सीट को मतलब यूज करा है और वैसे भी अब उसके जो इंटेंशन थे वो तो पता लग ही गया है कि जो ऐसे काम कर सकता है तो वो नेशंस का क्या हेल्पफुल होगा तो मतलब इसमें एक हायरार्की आई वांट टू आल्सो आई वांट टू हाईलाइट कोरप्शन बेसल कोरप्शन आल्सो लीड द इकोनॉमिक लॉस ऑफ वन नेशन एंड इकोनॉमी इज द आवर बैकबोन ऑफ एनी नेशन सो कोरप्शन आल्सो कैन ब्रेक दिस इकोनॉमिक ग्रोथ एंड इट्स वन स्टडी already available in internet also that in for the corruption our GDP growth is much less than other developed countries for this corruption for if this corruption case, we I can want to evaluate point. Also I want to highlight point one point like I have seen corruption is to be rich in less period of time which is not case, possible in this era because everyone in the bureaucracy is not responsible for corruption exam. Everyone involved in the bureaucracy is not totally responsible for corruption. Preparing for this civil so services exam just for the sake of money and power which should not be there. They should prepare for this civil services exam for people's welfare. If someone wants more money, more power, then more money in terms of money, then they should join IT services. But I've seen a lot of my friends, like their first priority is that they want money and power. So that should not be the first actually, reason first for priority. I think they want to become the rich power, in to take the power. कभी कभी क्या होता है to add more few apart from working hard. कभी कभी क्या होता है कि जो कुछ इलीगल कुछ ठेकेदारों को इलीगल वर्क करना होता है तो वो जबरदस्ती ब्यूरोक्रेट से साइन करवा लेते हैं. Translated issues in this field. So this is the reason. I mean, top talents. I mean, they are running away from our country. So they are flying to United States of America and UK. So because there is translated issue in this case. So I mean, there are more respect and more power in this field. But to run a country, we need technocrat. We don't need bureaucrat. Okay, मैं टोटली एग्री विद यू आल्सो वी नीड अ ब्यूरोक्रेट आई आल्सो एट अ पॉइंट लेकिन एंड यू नो दैट इन द करंट इंटरनेशनल ब्यूरोक्रेट से कुछ पैसे वैसे देख के वो अपने नाम करवा लेते कॉन्ट्रैक्ट को जिसकी वजह से इलीगल वर्क हो जाता है फिर वो प्लीज गिव चांस टू एवरीवन लाइक वी आर नॉट डिबेटिंग हियर वी आर डूइंग डिस्कशन ओके सो एवरीवन प्लीज लिसन टू अनदर एस्पेक्ट ओके आई वांट टू पुट वन थिंग हां मैम I want to put one thing, bureaucrats are the top level bureaucrats, they will held top position in the hierarchy. If they will do anything mistake or anything corruption in that hierarchy, that will impact on common people. Like if any policy making in that they want to do corruption, they will do take money like that. If they will take money and do corruption, they will impact that will be impact on common people. That's why if any corruption in the bureaucrats in like in central cabinet or state secretariat that will be impact in everyone. I totally agree with what yes I agree with you that
लाइक वी कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ विजय माल्या, नीरव मोदी, जिन्होंने मतलब एक बैंक से कोई अमीर आदमी लोन लेता है तो बैंक बिक जाता है, लेकिन अगर कोई फार्मर है या कोई लेता है विलेजर तो उसका खेत बिक जाता है, मतलब ये कैसा है। तो और इसमें मतलब एक गाइस वी आर डिस्कसिंग अबाउट द करप्शन इन द ब्यूरोक्रेट नॉट इन द हायर इन व्हिच बैंक गिव्स द लोन और समथिंग एल्स बस, एक्चुअली बट देयर यस इज द व्हाट इज द ब्यूरोक्रेट इन द रोल, आई थिंक द पॉलिटिकल इंटरफेरेंस इज और देयर एक्चुअली पॉलिटिकल इंटर आई मीन वी आर डिबेटिंग फ्रॉम दिस हां टॉपिक। यस नेचुरली बट व्हाट नेचुरली पॉइंट ही इज ब्यूरोक्रेट्स सेइंग डू द दैट दिस करप्शन कम्युनिस्ट, विद द हेल्प ऑफ पॉलिटिशियंस या एंड द आई वुड ब्यूरो, यस आल्सो योर आई वुड लाइक पॉलिटिकल टू हाईलाइट वन इंटरफेरेंस इज पॉइंट। मच मोर देन एनी कंट्री इन द इंडिया एक्चुअली पॉलिटिकल इंटरफेरेंस इज वेरी मच इफेक्टेड आवर ब्यूरोक्रेट एक्चुअली ब्यूरोक्रेट आर वर्किंग अंडर प्रेशर ऑफ द इन वन पॉलिटिकल पार्टी समथिंग अदर और ब्यूरोक्रेसी आगे पॉलिटिकल जाके रिटायर आई होके थिंक पॉलिटिक्स ट्रांसपेरेंसी इज ज्वाइन कर ऑल्सो द लेता है, रीजन वाई द करप्शन और इज वो वहां द जाके मेजर और फैक्टर करप्शन इन करता है। ब्यूरोक्रेसी बिकॉज पीपल डोंट नो वॉट इज हैपनिंग इन द डिपार्टमेंट ऑफ द ब्यूरोक्रेट्स और हाउ दे आर डीलिंग विद द अपर हायरार्की लाइक मिनिस्टर्स यूनियन मिनिस्टर स्टेट मिनिस्टर MLAs सरपंच एंड MLCs वार्ड मिनिस्टर्स एक्सेट्रा सो इफ वी गिव ट्रांसपेरेंसी टू पीपल हाउ द पॉलिसी और अवेयरनेस टू द पीपल हाउ द पॉलिसीज आर बीइंग मेड एंड दे आर इम्प्लीमेंटेड सो दे कैन ड्रॉ द क्वेश्चन बैक टू द ब्यूरोक्रेट्स दैट व्हाई दिस पॉलिसी और व्हाई दिस वर्क इज नॉट बीन डन हियर इन सच एंड सच अ वे आई टोटली आई एग्री, टोटली एग्री उसके विद लिए यू आरटीआई यूज नहीं करते अपने लोग। खेड़कर वो के एग्जांपल में भी यही हुआ था कि जो उस चीज देयर के इज लिए लैक ऑफ अवेयरनेस ना दैट व्हाट आई ओबीसी वाज ट्राइंग टू से सर्टिफिकेट जो इशू हुआ तो था, क्या उसमें जो एक आई थिंक वी असिस्टेंट हैव डीएम डिस्कस सो तहसीलदार आई का वुड लाइक वो टू उस पर आई रेफरेंस थिंक भी वी होता है, डिस्कस मतलब टू हाउ ऑल टू आई वुड या लाइक प्लीज टू आस्क आस्क। वन क्वेश्चन टू ऑल लाइक विद द अपकमिंग ऑफ दिस इंटरनेट एरा एंड अपकमिंग ऑफ ई गवर्नेंस डू यू गाइस थिंक दैट करप्शन हैज रिड्यूस्ड इन नो नो गवर्नेंस नो आई और टोटली इट हैज नो डिक्लाइन टू दिस आई रीजन आई बिकॉज नो नो आई करप्शन नो तो बड़ी दैट रहा है, इन डिक्रीज तो करप्शन कहाँ आई हो एम रहा है। नॉट रजी डिजिटलाइजेशन बट केम इन द इट फॉर्मेशन ऑफ हैज लाइफ एंड आई एनश्योर वांट टू एक्सप्लेन यू ट्रांसपेरेंसी विद द एग्जांपल आई दैट दैट करप्शन दैट ऑन डिजिटलाइजेशन डजंट लीड टू द लैक ऑफ करप्शन आई हैव एन एग्जांपल फॉर एन एग्जांपल इफ आई हैव टू मेक अ लाइसेंस ऑफ माई सेल्फ आई हैव टू अप्लाई थ्रू ऑनलाइन पोर्टल Then there is a driving test of me, whether I have applied for a motorcycle or a car. Then I have to go to the driving center, test center for the test. This is my personal experience, which I am telling you here. I have went there. My test was fabulous because I am driving the car from last 3 to 5 years, but they failed me in exam and they have asked me a bribe of 5,000 rupees for passing the test or Yes, directly I getting the totally agree license. with you because I have also a experience with Yes. when I went to make my passport also. When they sent to local police station and for verify, and they totally said that you have to give 2,000 rupees. After that, I will give the clearance of your name. Then after giving bribe, they get the clearance and I got my passport. This is सॉरी टू actually इंटरप्ट, I इस also तरह think ये I चीज have योर been फॉल्ट, calling पावर I को also think गाइड that topic is ओनली corruption and ब्यूरोक्रेट्स थाउजेंड bureaucracy. रुपीज इट हाँ इज योर फॉल्ट एंड यू आर जो आल्सो सोशल ब्लेम, आई मीन ऑन यू आर सोशल वी हैव यू आर बोस्कॉल फॉर एंकरिंग द करप्शन करप्शन टोटली अभी तो। पब्लिक इज गाइस आल्सो आई एम एडिंग पार्टिसिपेशन इन द थोड़ा बहुत करप्शन करप्शन होना चाहिए, अगर करप्शन नहीं होता यस ना तो काम एक्चुअली उससे होता पब्लिक है। पार्टिसिपेशन डायमेंड इज स्टाइल देयर बट इफ एनीवन्स अर्जेंट लाइक इन हॉस्पिटल यू हैव टू गेट ए बेड सिंपल ए वन बेड यू हैव टू दे आर हैव टू पे समथिंग टू वार्ड मेंबर समथिंग समवन After that, to get only bed for patient, and this is the urgent. This is the ये मजबूरी बन जाता है patient party को party के लिए कभी क्योंकि तब उसका जान बचाना ज्यादा जरूरी हो जाता है उस पैसे से ज्यादा तो इसलिए करप्शन वहां पे जो इंसान पैसा दे रहा है उसको भी दोषी ठहरा नहीं जा सकता क्योंकि उसका भी जरूरत है जान बचाना वो ब्यूरोक्रेसी में करप्शन Yes, थोड़ी I हुआ think तो that we have deviated from the topic. we Now, totally this is also a discussed in bureaucracy because ब्यूरोक्रेसी। सो फार वी हैव डिस्कस्ड द करप्शन they इन have the ल्यूट्रेसी। hospital management सो गाइस also, आई थिंक and वी this नीड is टू the under डिस्कवर हाउ bureaucrat. टू कंट्रोल दिस ब्यूरोक्रेसी।
सो आई मीन करप्शन इन कॉन्ट्ररी इन दिस ब्यूरोक्रेसी इज द ब्यूरोक्रेसी इज टॉपिक. ऑल्सो इम्पोर्टेंट. वी हाँ एक सो चीज है यू कि आई डायरेक्टली कैन थिंक नॉट फ्रॉम द कंट्रोल गवर्नमेंट ब्यूरोक्रेसी. साइड फर्स्ट दे ऑफ ऑल आई नीड वुड टू लाइक बी टू बैन से दैट सम काइंड ऑफ कस्टमर कंप्लेंट ऑफिस सो दैट द पब्लिक कैन कंप्लेन देयर आर कस्टमर आई मीन अगेंस्ट कंप्लेन देयर ऑफिस सर्विसेज, ब्यूरोक्रेट. एंटी ब्यूरो, करप्शन ब्यूरो, ईडी, सीबीआई, एवरीथिंग इज देयर. बट द एक पॉइंट चीज ऑफ डिस्कशन इज दैट देयर इज नॉट अ सिंगल पर्सन हु इज करप्टेड. देयर इज अ चेन ऑफ करप्शन यस यस विच इज टू यस बी यस आई डिस्रप्टेड. टोटली एग्री विद यू. इफ अ एक कॉन्स्टेबल चीज गेट एग्री विद हंड्रेड यू दिस रुपीज पॉइंट. देन 10 रुपीज टेकन फॉर हिमसेल्फ एंड अदर 90 रुपीज इज फॉरवर्ड टू हिज फर्दर हायरार्की ऑफिसर्स. यस इट इज यस नॉट लाइक दैट 100 रुपीज इज गोइंग इन हिज पॉकेट कंप्लीटली. सो दैट ट्रांजेक्शन शुड बी डन इन ऑनलाइन मेथड एंड इट शुड नॉट नहीं, बी ऑनलाइन ट्रांजेक्शन इज मेथड नॉट टू सो बी दैट डन नॉट इन ऑनली द एनी ऑनलाइन मेथड. मेथड हाउ कैन ट्रैक वन माइंडसेट. एक्चुअली करप्शन इज कम्स फ्रॉम द वंस माइंडसेट. एक्चुअली ए व्हेन समवन टेक द गिव द टेक द पावर आफ्टर दैट दे गोइंग फॉर द दिस गोइंग फॉर दिस करप्शन लाइन एंड बिफोर दैट ही इज नॉट द लाइक व्हेन वन गेट द आईएएस एग्जाम ही डिड नॉट थिंक अबाउट द करप्शन. बट आफ्टर दैट बिकमिंग ए आईएएस और आईपीएस ऑफिसर आफ्टर दैट दे थिंकिंग अबाउट करप्शन हाउ ही कैन गेन पर्सनली नहीं, आई सो वांट दैट टू माइंडसेट से इज ऑल्सो समथिंग फेस. दैट आई वुड मित्र लाइक हैज टू सेड ऐड वन कि पॉइंट. लाइसेंस बनाने लाइक गया आई था हैव और ऑब्जर्व दैट इसने 200 रुपीज ब्राइब दिया था लाइसेंस बनाने के लिए. मतलब पवित्र को रिपोर्ट करना था पुलिस ऑफिसर या कहीं भी कोर्ट में, यस कंज्यूमर कोर्ट आई कैन में, रिपोर्ट बट ही ऑफर्ड हिम 200 रुपीज. मतलब तुम टू टू करप्शन थाउजेंड को रुपीज मतलब टू बढ़ावा दे रहे हो, मतलब उसको स्टॉप करने के लिए. दिस इज नॉट टू बी नहीं देयर. आई थिंक यू दी शुड, आई थे आई अगर थिंक बिल्कुल भी करप्शन नहीं आई होगा तो वाज रॉन्ग. काम आई बहुत वाज स्लो रॉन्ग बट स्लो होगा. आई हैव टू आई हैव दैट टाइम आई हैव टू गो फॉर द न्यूजीलैंड फॉर ट्रैवलिंग विद माय फादर्स फॉर फादर्स सिकनेस. सो आई हैव टू गोइंग फॉर द अप्लाई फॉर द पासपोर्ट एंड दिस टाइम माय नेसेसरी इट इज वाज माय नेसेसरी. So I have to get the 2,000 rupees. Yes, I can. It may be wrong, but this was the urgent for me. The passport is urgent for एक me. एवरीथिंग इज एक चीज मैं अर्जेंट बता ब्रो, रहा हूँ बट यू कि कांट एक बी चीज मैं माइंड बता रहा हूँ डिमांड कि वन रॉन्ग. पॉइंट फ्रेंड्स लाइक ये आई हैव ब्रो सीन करप्शन दैट को पीपल करप्शन कर लाइक रहे तो पीपल हैव टू चेंज देयर माइंडसेट रिगार्डिंग ब्यूरोक्रेसी. लाइक ब्यूरोक्रेसी इज ऑल अबाउट पीपल्स वेलफेयर देयर सर्विसेस. So that should be their top priority while they are preparing for the civil services, and they are just running after money and power, which is a very disappointing scene in our country. Like their the mindset of the people has to be changed regarding this. सोशल One more मीडिया की thing वजह से चेंज हो गया. okay. अभी देखो अभी ब्यूरोक्रेट का सैलरी कांस्टेंट रहता है लेकिन उसका दूसरा इनकम आ रहा, इसका इतना ही रहना है लेकिन इनका इनकम लेकिन इनका इनकम ज्यादा रह रहा. अभी ईडी राइट्स रहते तो एसीबी राइट्स करते तो इसका इनकम ज्यादा हो रहा. इसका वजह से ये पूरा गवर्नमेंट का मनी इसका जेब में जा रहा. इसका ईडी वजह में तो से ये ईडी में भी तो ब्यूरोक्रेट्स ही रहते हैं. और एक चीज मैं ईडी में भी हाईलाइट करना ब्यूरोक्रेट्स ही चाहूंगा. रहते हैं. ब्यूरोक्रेट से ज्यादा पॉलिटिशियंस ज्यादा करप्ट होते हैं तो उसका कुछ कुछ इफेक्ट ब्यूरोक्रेसी में भी हमें देखने को मिलता तो है. तो ब्यूरोक्रेट से तो आगे जाके पॉलिटिक्स पॉलिटिशियन इज बनते हैं. हाँ नहीं, यस आई नेसेसिटी डू इज नॉट अग्री ऑलवेज विद दिस राइट. पॉइंट. सो ब्यूरोक्रेट्स अगर आर पॉलिटिक्स ऑलवेज द में पॉलिटिशियन. करप्शन को कम करेंगे तो ब्यूरोक्रेसी में अपने आप कम हो जाए. दिस फर्स्ट वी नीड इज व्हाट टू आई थिंक. चेंज आवर सेल्फ एक्चुअली बिकॉज दिस यंग जेनरेशन इज गोइंग टू फॉर द आईएएस आईपीएस ऑफिसर एंड अदर समबॉडी एम्प्लॉयड टू द अदर ब्यूरोक्रेट ऑल्सो. सो चेंज आवर सेल्फ माइंड आवर माइंड सेट इट्स नेसेसरी बिकॉज आफ्टर टेकिंग द पावर वी हैव नॉट थिंक अबाउट ओनली फॉर मनी. वी हैव टू थिंक अबाउट द नेशन हाउ वी कैन ऑल टूगेदर कैन ग्रो. Guys, all right, please Yeah. conclude the topic. I have already put the message in chat box. Okay, I would like to, first of all, I would like to thank all my participants to part in such a important topic and for the GD moderator to give for giving such an important topic in which we have put our several
points why there is a corruption in bureaucracy. So as we have listened to every participant in the group discussion, we have come to a conclusion that the reason of corruption in bureaucracy is due to political interference, due to greed of money, and which leads to a disruption in economy. One of my friend also say a positive thing about corruption is that corruption is also for the ease of economy. Actually, it is a point. Actually, he wants to elaborate a point of economics in his discussion. And some of my participant has given the beautiful example to elaborate how corruption works, like in RTO, like in passport offices, like in medical hospitals, etc. Thank you. All right. So, wasn't a good topic to discuss? Yeah, ma'am. It was a good topic. Excellent topic. Yeah. So this topic is quite relevant, as it has been in the knowledge sense a long time, because this is 21st century, but still corruption is at its place. All ma'am, right. I want to add up. I want to add a point. Ma'am, yeah. The topic is good, but we are deviating from bureaucracy to several other departments. If the topic was like that, why government institutions are being corrupted? So we can have so many several points to argue or discuss in this group discussion. Still, you yes, guys I have discussed you. A good topic. It's just a framework, Kanish. It's just a framework. Okay. Like, if I had to change the language, that would be, change the meaning also. That is only. But it is itself a good topic, as corruption in bureaucracy. And bureaucracy, as you have told, that it's a bridge between us and the policies implementing and all that. If they are working good, then everything is going smooth. If they are corrupted, everything is corrupt. Even we are also corrupted. All right? Yes, definitely. Because we are going in hand of them. Yes, ma'am. Yeah. So you guys have raised good points. Like, you are aware about that and what is going happening in a country and around society, basically. As I told that, it's a good topic. I just want to highlight just some minor things. Guys, it was a good topic. So those who have participated well, it's well done. But those who are lacking behind or something, like they are feeling nervous or shy, whatever, please try to participate. Girls, you should also participate in the discussion. Otherwise, you will not be able to put your point in jury. Okay? And the jury only promote those who speaks more, who give more points. You know, that is the only quality of a particular candidate. Okay? Also, Tara, I would like to start you first. Are you there? Ma'am. Yeah. Tara, ठीक है, आपको आपकी बातों से लगा कि नॉलेज तो है, आपको पता है कि हाँ करप्शन क्या कैसे है ना, क्योंकि वो हर जगह ही है. ऐसा तो नहीं है कि कहीं एक ही जगह राजस्थान में है, पंजाब में है, या दिल्ली में है, वेरेवर. ओके, यस मैम. बट सर, मेरे को एक बात बताओ, आप बहुत छोटे से पॉइंट दे रहे थे, ऐसे फ्रेज जैसे हम ले मैन में देते ना, कि करप्शन तो बढ़ रहा है, घट कहाँ रहा है, जैसे किसी ने बोला है ना, तो आपने यस बोला कि मैम. करप्शन तो बढ़ रहा है, घट कहाँ रहा है, तो उसको या तो प्रॉपरली क्लैरिफाई करो. ठीक है, ओके ओके. बीच में से छोटा सा नहीं बोलना है. ठीक है, ऑल्सो तो आपने बोला कि किसी ने बोला कि करप्शन होना भी चाहिए कहीं ना कहीं, अदरवाइज तो मतलब वो इकोनॉमी को ईज करेगा, ऐसे है ना, इकोनॉमिक ईज करेगा. तो आपने बोला करप्शन नहीं होगा तो डिले भी होगा, आप उसमें ऐड कर रहे हो, लेकिन आप बहुत छोटा सा ऐड कर रहे हो. और वो एकदम से ऐसा नहीं था कि चार लोग बात करें, बीच में कोई एकदम से बोले बस फिर चुप हो जाए, वो वाली चीज है. हाँ, ओके ठीक है, तो उस चीज को इम्प्रूव करना है तारा. जैसे सब लोग अपना अपना पॉइंट रख रहे थे, ये इसका मतलब ये नहीं कि बहुत लंबे पॉइंट्स देने हैं, इसका सिर्फ इतना सा मतलब है कि आपको अपने पॉइंट्स को प्रॉपरली जस्टिफाई करना है, जो भी आप बोल रहे हो ओके वो मैम. सब सुननी चाहिए. सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए, ड्यूटी के लिए, या सिर्फ पार्टिसिपेटिव बनने के लिए नहीं करना है, वो सबको पता लगना चाहिए कि हाँ तारा ने ये बात बोली है. ऑलराइट तारा, ओके मैम. आपने एक पॉइंट बोला लास्ट में कि सोशल मीडिया की वजह से ये सब हो रहा है, कि जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो पावर और मनी के पीछे भाग रहे हैं, तो कैसे, हाँ, मतलब मुझे बताओ. ये इंस्टाग्राम पे मैम रील वगैरह बनाते हैं, तो उनमें होता है वो पावर दिखाने का. अच्छा, मतलब जो मतलब अगर मैं मतलब पुलिस में लग जाती हूँ, इफ आई एम ए पुलिस इंस्पेक्टर,
फिर मैं रील बनाती हूँ, तो मतलब वो एक चीज होती है कि हाँ मुझे ना बस सिर्फ फेमस होना है, वो वाला कह रहे हो आप? हाँ मैम, अच्छा तो फिर उससे मतलब फेमस होना इसको चलो ठीक है, मतलब उससे मेरी पार थोड़ी पड़ेगी। मेरे को तो लगता है कि लोग ऐसे लोगों को पसंद भी नहीं करते जो यूनिफॉर्म में रील्स बनाते हैं। कुछ लोग करते हैं, मैंने बहुत बड़ी नहीं मैम, मेरे पॉपुलेशन, को पसंद मैम से अभी नहीं करता अकेले, बहुत 90% आईएएस अभी इतना से एक सीख है, वो उसका भी केस आया था, उन्होंने फर्जी पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट बना के आईएएस बने थे वो। हाँ जी हाँ जी, या ओके। सोशल मीडिया एक आप कह सकते हो एक डिस्ट्रैक्शन है, ठीक है? वो सिविल सर्वेंट आ गया या कोई भी आ गया, क्योंकि पहले ऐसा नहीं होता था, अब ऐसा होता है। आप जितने भी पहले के यूपीएससी के कैंडिडेट देखोगे, सृष्टि जैन, देशमुख और कोई भी, आपने कभी उनकी कोई रील देखी है? नहीं मिलेगी आपको, ठीक है? यूट्यूब पे वीडियो, उनके नो मॉक इंटरव्यू जरूर मिलेंगे, लेकिन आजकल अगर हम पुलिस कांस्टेबल भी लग रहे हैं या कहीं पे भी, मैम, वी यूज टू रिकॉर्ड अर सेल्फ, तो हमें डिस्ट्रैक्ट तो करता है, लेकिन हमें अपना पॉइंट प्रॉपरली प्रूव करना है तारा, ठीक है? थोड़ा ओके मैम, ज्यादा पार्टिसिपेटिव होना है, जैसे सब लोग बोल रहे थे वैसे अपनी बात रखनी है, ठीक है? ओके पवित्रा, मैम या पवित्रा, ठीक है, अच्छा स्टार्ट किया आपने, बट इंट्रोडक्शन में थोड़ी और क्लियरिटी हो सकती थी। मतलब एक तो अपने आप को थोड़ा काम करना है, यू नीड टू बी काम योरसेल्फ, ओके? डू नॉट रन सो मैम, फास्ट, यू नो देयर इज नो नीड टू बी हरी और लाइक दैट, ओके? आई नो एक्चुअली आई हैव द प्रॉब्लम टू ट्रांसलेट, एक्चुअली इंग्लिश, आई एम लिटिल बिट स्लो इन इंग्लिश एक्चुअली, नॉट वेरी ऐसा गुड इन इसमें इंग्लिश, कुछ नहीं सो होता है जीडी में। आप बाइलिंगुअल भी हो सकते हो, आप इंग्लिश में भी बोल सकते हो, आप हिंदी में भी बोल सकते हो, ठीक है? जैसे यस देखो मैम, और लोग भी बोल रहे थे, बस आपका पॉइंट स्ट्रांग होना चाहिए और थोड़ा फॉर्मल होना चाहिए। अगर आप हिंदी में भी बोल रहे हो, बट आपका जो पॉइंट ऑफ फॉर्मल होना चाहिए, ऐसे नहीं कि मतलब लेमैन में हम कुछ भी बोलें, ठीक है? ऑलराइट, आपने इंट्रो ठीक स्टार्ट यस किया, आपको पता है कि हमारा टॉपिक क्या है, तो आप बाकी सबको गाइड कर रहे थे कि प्लीज डू नॉट डेविएट फ्रॉम द टॉपिक, ठीक है? टॉपिक इज दिस, वी आर डेविएटिंग फ्रॉम द टॉपिक, इट मींस आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड काम कर रही है, ठीक है? यू सेड कि पॉलिटिकल मैम, इंटरप्शंस इज देयर, पॉलिटिकल तो बहुत ज्यादा इंटरप्शन है, ठीक है? आपने बहुत सारे पॉइंट्स रखे, औरों के पॉइंट्स को एग्री भी किया, डिसएग्री भी किया, ओके? ऐड भी किया, दैट इज गुड पॉइंट, ठीक है? बट जिस भी चीज में वो कंफर्टेबल लगे ना, आप वो बोलो, कोई बात नहीं, आपका पॉइंट क्लियर होना चाहिए। अगर आपका पॉइंट क्लियर नहीं होगा ना, तो लोग आपको दबाएंगे, और उनका वो काम है। जैसे दानिश ने आपके आपको काउंटर क्वेश्चन किया, इसका मतलब तो आप करप्शन को बढ़ावा दे रहे हो, और आपकी बातों से, नॉलेज से लग रहा है कि आप करप्शन के बहुत खिलाफ हो। ऑलराइट, यस मैम, तो अगर आपका इंट्रोडक्शन ज्यादा इफेक्टिव होगा, इंट्रोडक्शन में 5 चीजें मैंने आपको बोली, ग्रीटिंग्स, आपका नाम, टॉपिक का नाम, फिर उसकी डेफिनेशन की करप्शन होता क्या है, या कुछ भी करप्शन के बारे में कुछ भी जनरल व्यू, और उसके बाद आपने यू नो फोर्थ देना है कि आपका अपना ओपिनियन क्या, आप क्या सोचते हो करप्शन के बारे में, एंड फिफ्थ इज ओपन द हाउस फॉर डिस्कशन। तो आप ऐसे बोल सकते हो, नाउ आई इनवाइट यू ऑल टू पार्टिसिपेट इन द डिस्कशन, ओके? ठीक यस है, अदरवाइज अ गुड ट्रायल, आपने काफी अच्छा पार्टिसिपेट किया, अच्छे पॉइंट्स दिए, बट इट कैन बी यू नो इम्प्रूव दिस। ऑलराइट, मैम, यस मैम, या तनिष्क, आर यू देयर? यस मैम, या तनिष्क, काफी अच्छा पार्टिसिपेशन था, बहुत स्ट्रॉन्ग पॉइंट थे, अच्छे थे। मनी लॉस मतलब हो रहा है बेसिकली, अगर करप्शन है तो मनी लॉस तो है ही है कहीं ना कहीं, क्योंकि वो जो मनी ऑलरेडी किसी और चीज के लिए होती है, वो किसी और चीज के लिए यूज हो रही है ना? ठीक है, आपने बोला कि ब्रिज है बिटवीन द यू नो नेशन एंड द पीपल और लाइक दैट, ठीक है, दैट इज ओके। आपने एग्जाम्पल अच्छे दिए, लैक ऑफ अवेयरनेस इज देयर ऑल, यू नो एवरीथिंग इज ओके, सब ठीक था। अब देखो, आपने बोला कि मतलब लास्ट में कंक्लूजन अच्छा किया आपने, आपका पॉइंट मेरे को अच्छा ही लगा कि आप एग्री डिसएग्री, आपको ये पता है कि एग्री कर रहे हैं, करना है तो क्यों करना है, डिसएग्री कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो। फिर आपने बोला कि मतलब यू नो दैट आई वुड लाइक टू ऐड, आपको ये पता है कि हाँ यहाँ पे ऐड करना है और यहाँ पे इसको एग्री करना है, देयर इज अ डिफरेंस ना। एक तो आप उसी बात से एग्री करके उसी पॉइंट को एलैबोरेट कर रहे हो, और एक आप नई चीज दे रहे हो, ठीक है? ऑलराइट दानिश, सॉरी तनिष्क, तो तनिष्क थोड़ा सा और इम्प्रूव हो सकता है, क्योंकि यू कैन परफॉर्म वेरी गुड, यू आर ऑलरेडी डूइंग वेल, बट थोड़ा और भी बेटर हो सकता है, ठीक है? थोड़ा माइनर एरर, थैंक थोड़ा एक्सप्रेसिव मतलब नरेटरी स्किल्स और बेटर हो सकते हैं, कि हाँ हम इसका नरेशन कैसे करें, हम इसको एक्सप्लेन कैसे कर रहे हैं, ठीक
ऐसे नहीं ओके लगना चाहिए कि हम मतलब ओवर कॉन्फिडेंट है, हमें ओवर नॉलेज है या समथिंग लाइक दैट. सो वी नीड टू बी यू नो हैंडल द थिंग्स कम. ओके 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 अदरवाइज अ गुड पॉइंट. लाइक आई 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 लाइक इट योर पार्टिसिपेशन वट एवर यू हैव लाइक सेड दैट इज गुड बेसिकली. ठीक है, ब्राइब वाला थैंक एग्जाम्पल आपने यू प्रॉपर दिया, दैट इज गुड. ओके दानिश आर यू देयर? दिस में दानिश अच्छा है, आपके पॉइंट्स हमेशा अलग होते हैं कि लोकल लीडर्स ये अगर ऐसा कर रहे हैं तो ब्यूरोक्रेट्स तो करेंगे ही करेंगे, है ना. सीड दिस यूज में हो रही है बेसिकली. जैसे पूजा खेड़कर वाला केस आप सब लोगों ने डिस्कस किया कि ये एक यूपीएससी के ऊपर एक कैलोरिक स्टैम्प है, एक यू नो गलत धब्बा भी इसको आप कह सकते हो, है ना. कि आप, मेरे को लगता है कि जो कैंडिडेट्स हैं वो यूपीएससी करेंगे तो उनको गलत नजर से देखा जाएगा कि हाँ ये तो कोई रिश्वत लेके ही कर रहा होगा या ऐसा कुछ. क्योंकि वो जो लड़की थी, जो कैंडिडेट थी, उसने ही वैसा माहौल क्रिएट कर दिया. पर वो 6 अटेम्प्ट तक भी, मतलब जितने भी उसने करे हैं वहां तक भी तो कोई ना कोई उसका साथ दे रहा था ना. पर चलो एटलीस्ट 100 में से कोई एक बंदा तो ऑनेस्ट निकला जो उसका पता लगा एग्जैक्टली, है ना. और मेरे को दानिश आज लगा कि आप मतलब और लोग काफी पॉइंट्स दे रहे थे तो आपके एक आधे पॉइंट थोड़े कम है, मतलब आप थोड़े और ज्यादा पार्टिसिपेशन करते हो ना. यस मैम ठीक है, तो वो थोड़ा और बेटर हो सकता है दानिश, यस मैम क्योंकि कुछ टॉपिक जो है करंट रेलेवेंस के होते हैं इसमें आपकी पार्टिसिपेशन थोड़ी अच्छी जरूरी होती है कि हाँ आप लोगों को सब कुछ पता है व्हाट इज हैपनिंग एंड व्हाट इज गोइंग टू बी हैपन, सो नीड टू बी पार्ट ऑफ दैट डिस्कशन. ऑल राइट. ओके मैम या स्वरूप आप यही हो? यस मैम हाँ मैम या यस मैम ओके स्वरूप, यू हैव हाइलाइटेड गुड पॉइंट्स. ऑल राइट, अच्छे पॉइंट्स थे. पर आपने एक पॉइंट बोला कि ब्यूरोक्रेट्स की कोई जरूरत नहीं है. हाउ? नो मैम एक्चुअली मैंने बोला कि टेक्नोक्रेट्स चाहिए मतलब ब्यूरोक्रेट्स आई मीन लॉ वगैरह ये सब ओके ओके स्वरूप, थोड़ा सा ना अपने पॉइंट्स में क्लैरिटी लेके आने. अब जैसे मुझे यही समझ आया आपका ये बोलने का मतलब कि ब्यूरोक्रेट्स नहीं होने चाहिए. अब ब्यूरोक्रेट्स तो हमें ऑलरेडी पता है, हम सब डिस्कस कर रहे हैं कि वो तो ब्रिज है, वो तो गवर्नमेंट के लिए काम कर रहे हैं और हमारे लिए भी वही काम कर रहे हैं, है ना. कोई भी यूपीएससी एस्पायरेंट है, कहीं भी उसे कहीं भी कुछ होता है, प्लेसमेंट होती है, कुछ भी, वो बेसिकली एट दी एंड हमारा ही वेलफेयर कर रहा है ना. हाँ मैम यस मैम ठीक है, तो हम ये नहीं बोल सकते, इवन ये बोल सकते कि ब्यूरोक्रेसी इज द लाइक थर्ड पिलर आप कह सकते हो ना द कॉन्स्टिट्यूशन, जिसके थ्रू हमारा सारा कुछ एक्सचेंज ऑफ आइडिएशन होता है एंड एवरीथिंग. तो स्वरूप मतलब इसको ना आई डोंट टेक इज लाइक ऐसे कि हाँ मेरे को पार्टिसिपेट ही करना है या पॉइंट रखने ही रखने हैं. उसको ना एंजॉय करो, लाइक व्हेन यू आर गिविंग योर पॉइंट्स लाइक दैट, उसको ना रियली में मतलब रियलिटी में उसको फील करो कि हाँ ऐसा हो रहा है और मैं इस चीज के लिए कंसर्न हूं तो मैं इसलिए ये पॉइंट दे रहा हूँ. ऑल राइट, ऐसे 2-3 पॉइंट है कुछ भी, वो ओके मैम डॉक्यूमेंटेशन कुछ सब मिल जाएगा. बट ट्राई टू गिव सम मोर यू नो क्रिएटिव इनोवेटिव आइडियाज. ठीक है, मैम अगर ऑडिबल कि काठमांडू एंड सिंडिकेट पॉइंट तो ये सब पॉइंट काफी ठीक ठाक था क्या स्वरूप योर वॉइस इज ब्रेकिंग. एक्चुअली आई एम सेइंग दैट मैम काठमांडू एंड सिंडिकेट के बारे में कुछ बोल रहा था तो ये मतलब पॉइंट ठीक ठाक था क्या मतलब मेरे पॉइंट सारे ही रिलेट कर रहे थे करप्शन से, है ना, और ब्यूरोक्रेसी कैसे उसमें इन्वॉल्व है, एवरीथिंग. एग्जाम्पल सबके ठीक थे, एग्जाम्पल कोई गलत नहीं था. ठीक है, बट एग्जाम्पल में जो है ना क्लियरिटी होनी चाहिए. अब मुझे खुद को ही क्लैरिटी नहीं आई कि हाँ बोलना क्या चाहते थे. एक तो आपकी वॉइस ब्रेक हो रही थी, दूसरी बात यस आप बहुत ज्यादा भाग रहे थे, तो वो मेरे को ऐसा लगा कि आप ब्यूरोक्रेट्स बोल रहे हो. ठीक है, तो वो चीज थोड़ी सी क्लैरिटी आपको रखनी पड़ेगी स्वरूप. तो आप थोड़े और इजी लैंग्वेज, थोड़ी बेटर लैंग्वेज और यूज कर सकते हो. नो वरीज, अपने जीडी अटेंड करो ताकि आपको और बेटर उसमें वो लगे. ओके मैम थैंक यू या ओके शुभम आर यू देयर? यस मैम या शुभम, आपने बोला ठीक है कि इलीगल एंट्रीज होती हैं, क्योंकि किसी ने बोला था कि पूजा खेड़कर वाला केस, तो आपने बोला यस ये मैम इलीगल एंट्री है, इसको स्टॉप करना चाहिए, है ना. अगर ऐसे ही यस मैम ब्यूरोक्रेट होंगे तो फिर वो नेशन का कैसे ध्यान रखेंगे, है ना. यस मैम दैट इज गुड पॉइंट. ओके, आईटी सर्विसेज ज्वाइन कर लेनी चाहिए अगर इतना ही पैसा है तो, है ना. तो आपने ये सब बोला बेसिकली. ओके, यस मैम आपके पॉइंट्स पहले से काफी बेटर थे, थोड़े आपको कॉन्फिडेंट भी लगे कि हाँ
आप अपना पॉइंट रख रहे हो बेसिकली, ठीक है, यस करप्शन सर, हैज रिड्यूस्ड और समथिंग लाइक दैट, बट करप्शन एक्चुअल में रिड्यूस नहीं हुआ है ना, करप्शन. मैम वो एक्चुअली मैं क्वेश्चन पूछा था कि ई गवर्नेंस लाया गया था ट्रांसपेरेंसी को बढ़ाने के लिए, तो दैट आई क्या उससे अंडरस्टैंड. आपने ट्रांसपेरेंसी बोला, बढ़ा, तो हाँ वो आपने मैं बोला कि बस ट्रांसपेरेंसी क्वेश्चन आई पूछा तो क्या करप्शन रिड्यूस हुआ, यही बोला था ना कि यस मैम, ये डिजिटलाइजेशन मैं हुई है. या यस मैम तो इसने बोला कि ऐसा कुछ नहीं, और ऐसा सच में कुछ नहीं है. डिजिटलाइजेशन कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी हुई है, अकाउंटेबिलिटी हुई है, ठीक है, हम थोड़े फिजिबल हो गए हैं, हम थोड़े फ्लेक्सिबल हो गए हैं, हम बड़े इजीली अपने काम कर सकते हैं एंड ऑल दैट, ठीक है, बट करप्शन वही का वही है. जब वो डिजिटलाइजेशन को भी तो रन करने के लिए हम लोग ही है ना, वी आर द ह्यूमन बीइंग. डिजिटलाइजेशन अपने आप तो कुछ नहीं कर रही है, उसको रन करने के लिए भी ह्यूमन बीइंग है, तो एक्चुअल में तो करप्शन तो अभी भी स्टिल इज देयर. ऑल राइट, ठीक है, यस और यस मैम या तो थोड़ा सा और प्रॉपरली डिफाइन करना है उसको. ओके मैम ओके, ऑल्सो चंदन, आर यू देयर? हाँ मैम हेलो मैम चंदन, यस, यू कैन पार्टिसिपेट मोर. आपने यू नो यू हैव गिवन जस्ट 2 or 3 points, समथिंग लाइक दैट, यस इन मैम यू नो 2.3 एंड एंड पार्ट ऑफ द डिस्कशन लाइक दैट, यू कैन बी मोर पार्टिसिपेटेड चंद्र, यू कैन गिव मोर पॉइंट्स. मैम ओके, ये तो मेरा लाइक पहले पहला है सर। या आई अंडरस्टैंड चंद्र, आई अंडरस्टैंड, यू नो दैट इज द यू नो प्रैक्टिस. ओके, हाँ सो यू मैम नीड टू प्रैक्टिस मोर, यू नो यू शुड अटेंड जीडी मोर सो दैट यू कैन गेट आउट फ्रॉम देयर. ओके, नो हाँ, ओके वरीज, नाउ यू अंडरस्टैंड दैट हाउ टू गिव जीडी बेसिकली. यस मैम या तो इट मीन्स यू नीड टू बी मोर पार्टिसिपेट, द मोर यू विल पार्टिसिपेट द मोर यू विल गेट द पॉइंट्स. ओके, ओके ओके या सो ऑल राइट गाइज, इट वॉज अ गुड डिस्कशन एंड इट वॉज अ हेल्दी डिस्कशन आई वुड से. तनिष्क, आप ऐसे वर्ड्स यूज कर सकते हो अपने कंक्लूजन में, वेन यू आर गोइंग टू फॉर कंक्लूजन दैट वी हैड अ हेल्दी डिस्कशन, यू नो वी हैड अ फ्रूटफुल डिस्कशन और लाइक दैट, वी हैड रीच इट दैट कंसेंसस, समथिंग लाइक दैट. ओके. ओके